Hello and welcome to LMA's podcast. These podcasts are just a fun way to talk about our love for cinema and film. My name is Dua Vassi and I'm going to be your host for today. My name is Sarim Gilani and I'll be your co-host for today. Today we have an extremely talented guest joining us for an interesting conversation about films and television. She's pretty much the definition of a superwoman. She's juggling several roles flawlessly. She's a director and she's a producer, and she's none other than Miss Momina Zareid. Hello and welcome. Hi, thank you for having me with you guys. How have you been? How was your day? Good. It's the day was good. Now it's night time though. Yeah. Your kids hopefully night will also be good. Hopefully you will get something around me. Something interesting out of me at this hour of the night. I'm sure you have something really interesting to say about your experience at LUMS. Since this is a LUMS podcast, we can't not talk about LUMS. So, bataye hame kaisa experience raha at LUMS? Kya cheez yaad aati hai? I think LUMS, because all of you are at LUMS, so you must be knowing that. But LUMS is a little different than the entire country that we live in. It's a world of its own. It's a place where once you start belonging, you just do not want to leave. And it was a very nice experience, good experience. At that time, this undergraduate class had just started. So it was the first batch of the undergraduate class that had joined us. Otherwise, they were just an MBA and the class of 97. So I think 94 or 95 was the first year of the undergraduate class. So it was a lot of fun. We used to be very few people in this big campus with the same Pepsi dining hall, but there were no hostels on campus. So the EDC was there. But after a long, long time, when I went with Manahil to LUMS, it was a different world. I think it's changed, but the vibe is the same. So I'm sure that you must be enjoying it the same way that we did. Yeah, hopefully when we go back to campus. Yeah, that's true. Yeah, sure. Yeah. तो अक्सर ये भी कहा जाता है कि LUMS के एनवायरनमेंट और LUMS एक एज एन इंस्टीट्यूशन एक बबल के तौर पे है जो आपको बाहर दुनिया से प्रोटेक्ट करके रखता है. तो ये क्या कितनी सच है और क्या आपने इसको एक्सपीरियंस किया जब आपने LUMS से जब चली गई तो फिर बाद में आपने फील किया? देखिए, मैं तो MBA क्लास में थी LUMS में, तो हमें तो प्रोटेक्टेड तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ, दुनिया LUMS की थोड़ी अलग है. लेकिन हमें तो एक्सपोज बहुत सारी चीज़ों को, बिकॉज वी वर द एमबीए क्लास, तो यू गेट एक्सपोज टू अ लॉट ऑफ बिजनेस थिंग्स, यू नो, देयर द वे एन एमबीए क्लास शुड बी एक्सपोज टू थिंग्स फॉर लर्निंग. तो यस, इट इज़ अ बबल, बट आई थिंक इट गेट्स यू वेरी वेल प्रिपेयर्ड टू गो एंड टैकल द वर्ल्ड. It's not that kind of bubble from where you'll get out, you'll feel that now you're a misfit. No, actually, it's not that at all. I think LUMS gives a very wholesome education. And once you get out into the market, it's like you're very well received. And you can do a lot of good things there. I want to speak to you about your transition from being a producer to a director now, and you're obviously quite an expert, I'm sure, now. So what's your ideal drama? What do you plan on making? Do you plan on venturing into other roles? The way I got into this field, I think that's the way I got into the little bit of directing that I did. And it was, again, you know, jo hota hai na ki jab sometimes you have no option left and you have to wear a certain hat. So that's how I became a director also, because I had differences with one of my directors right in the middle of the shoot. And at that time, the project was at a place, you know, where no new director from outside would have come, and usko samajhna mushkil ho jati uske liye. So then I had to direct that film of mine. Lekin direction mein
जो आना है ना मुझे, आई पर्सनली वुड डायरेक्ट इन द फ्यूचर, आई एम प्लानिंग टू मे बी वन सीरीज और समथिंग, बट पर्सनली ऑन अ पर्सनल लेवल आई लाइक मेकिंग, आई लाइक वर्किंग ऑन मोर देन वन प्रोजेक्ट एट अ गिवन टाइम, बिकॉज आप बहुत सारी प्लेट्स बना सकते हैं ना, क्योंकि टीवी इज अ वेरी यू नो टीवी का जो मीडियम है उसमें सारी प्लानिंग हम लोग पहले कर लेते हैं, ठीक है, एंड ऑफ कोर्स देन डायरेक्टर गिव्स दैट शेप एंड पिक्चर टू द कॉन्सेप्ट, लेकिन आई एंजॉय दैट आर्ट ऑफ kind of developing a project with the writers and then making that creative platter is what I love. So that is it. That is what I'll be doing mostly. But direction for the fun of it, I'll do. We're really looking forward to that. You've been pretty successful for somebody who just did it because majboori thi. So yeah. हाँ ऐसा ही होता है, मेरी राइटर भी जो राइटिंग भी जो मैंने की है एज अ स्क्रिप्ट राइटर विद द सीरियल दैट आई रोट शिनु दीवानगी दैट वाज आल्सो बिकॉज़ यू नो दिस माय दिस आई हैड टू डू इट व्हाइल यू सो गुड बाय हैड वन मंथ एंड द प्रोजेक्ट हैड टू गो सो बट देन यू नो यू कैन डू अ लॉट ऑफ थिंग्स बट यू हैव टू पिक व्हाट यू लाइक टू डू सो आई लाइक मेकिंग बट प्रेफर्ड preferred projects to him who as a producer yeah. my preferred is like creative productions yes okay with the purpose with the purpose. Yeah इससे पहले जी एक हमारा थोड़ा सा सेगमेंट है जो हमने इन सारी मेन और काफी हैवी बातों के अलावा भी हमने थोड़ा सा एक फन सेगमेंट रखा है जिसके थ्रू भी हमने आपसे इन्फॉर्मेशन लेनी है, आपके एक्सपर्टीज के बारे में जानना है, लेकिन उस चीज से पहले मेरे दो छोटे पर्सनल क्वेश्चन है जो मैं आपसे रियली पूछना चाहता था। पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि अगर कोई आर्टिस्ट है वो आर्ट तो काफी अच्छा हमें दे रहा है लेकिन उसका जो बिहेवियर है, उसका जो कंडक्ट है वो थोड़ा रेसिस्ट है या सेक्सिस्ट है, तो फिर एज अ प्रोड्यूसर या फिर एज अ पर्सन योर जो आप उनको एम्प्लॉय कर रहे हैं तो क्या फिर आपके लिए उसका आर्ट ज्यादा जरूरी होता है या फिर उसका कंडक्ट ज्यादा जरूरी होता है? फॉर एग्जांपल जिस तरह एक केस भी आया था जिसमें मिस माहिरा खान के बारे में कुछ रिमार्क्स वगैरह दिए गए थे एक्टर की तरफ से और आपके प्रोडक्शन हाउस ने उनको बैन किया था, तो इसके बारे में मैं थोड़ा जानना चाहता था कि एक प्रोड्यूसर के लिए क्या चीज ज्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए मैं आपको बताऊं वैसे तो मैं इस बात पे ज्यादा बोलना नहीं चाहती बिकॉज हर चीज यहाँ पर वो आप ब्लो आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो जाती है, बट देयर आर सर्टेन थिंग्स। अगेन मैंने ये किसी और को भी ये बात कही थी, जब आप गुस्से में होते हैं तो आप बात को हार्श वे में कर देते हैं, ठीक है, हमेशा आप लेवल हेड होके जब आपका गुस्सा वुस्सा उतर जाए तब बात करनी चाहिए। तो जो वो एक सर्टेन इंसिडेंट की आप बात कर रहे हैं उसमें जो जिसमें फिर पूरी दुनिया ने ये बात शुरू कर दी कि जी आप कैसे किसी की रोजी पे लात मार सकती हैं, तो उसमें एक्चुअली मुझे तो इशू ये था कि आप अगर किसी एक सर्टेन पोजीशन में हैं, आई डोंट वांट टू नेम एनीवन हियर, लेकिन अगर आप किसी एक पोजीशन में है वे आप चेंज कर सकते हैं पर्सपेक्टिव्स लोगों के, एंड ऑन टीवी टू अ बिग ऑडियंस आप बैठ के अगर ये कह रहे हैं कि इसको लेता कौन है, इसको क्यों कोई कास्ट करता है, मैं तो इसको एक्ट्रेस नहीं मानता, ठीक है, थिंग्स लाइक दैट, तो आप उस बंदे की रोजी के साथ क्या करें जिसको अच्छी बंदी रोजी अच्छी भली मिल रही है? तो एक तो ये चीज है। तो देखिए रिस्पेक्ट जो है ना बहुत जरूरी है कि सेट्स के ऊपर एक रिस्पेक्टफुल किस्म का माहौल हो, ठीक है ना। तो उस वक्त जो मैंने बात कर दी मैंने बहुत गुस्से में कर दी बैन, अगेन मैं की जो बैनिंग करते हैं ना मेरे लिए ठीक है ना किसी और के लिए ठीक है, आप इस्तिलाह होनी चाहिए, रूल्स रखने चाहिए, अपने कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर इस बात को डालना चाहिए कि हम किसी किस्म की इस किस्म की चीज अपने सेट के ऊपर बर्दाश्त नहीं करेंगे, किसी ये सारी चीजें डालनी चाहिए कि इस किस्म का बिहेवियर हमारे सेट के ऊपर अगर होगा तो हम काम नहीं करेंगे,
इस तरह की चीजें आपके कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इनकॉर्पोरेट होनी चाहिए. बैनिंग कल्चर स्पेसिफिकली नहीं होना चाहिए, उसका भी तरीका होना चाहिए. वार्निंग्स होनी चाहिए प्रॉपर. जिस ये ऑर्गेनाइजेशन है हमारी जो है जहाँ कंप्लेन कर सकते हैं. अनफॉर्चुनेटली क्योंकि पाकिस्तान में अभी इस तरह से प्रॉपर कोई काम कर नहीं रहा है, तो इट्स लाइक यू नो इस तरह के इंसिडेंट्स हो जाते हैं. फिर ये नेटवर्क्स की भी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि नेटवर्क्स ऐसे क्वेश्चंस भी क्यों करते हैं अपने पास बुला के, जिससे जो डिमीनिंग हो सकते हैं किसी के लिए, या अगेन किसी की भी रोजी पे भी लात पड़ सकती है. अब इस स्पेसिफिक केस में तो आई डोंट वांट टू अगेन नेम एनीबडी एंड से एनीथिंग अबाउट एनीबडी, लेकिन अगर आप लेकिन हमारी पूरी इंडस्ट्री में जब आप काम करते हैं तो सब जानते हैं कि किसका बिहेवियर कैसा होता है. तो इन पर्टिकुलर मैं किसी की मतलब किसी की रोजी पे क्या लात मारूंगी. लेकिन अगेन सी इट्स अ चॉइस, इट्स अ चॉइस एज टू एक एक्टर की भी चॉइस है ना, हु डज दैट एक्टर वॉन्ट टू वर्क विद और नॉट वॉन्ट टू वर्क विद. द एक्टर विल गो एंड वर्क ऑन अ सेट वेयर ही और शी फील्स रिस्पेक्टेड, राइट. So a producer would also want to work with a set of people who the producer feels will bring a respectful atmosphere to the whole thing, you know. So ye isme isko angle bahut galat de diya gaya. Specific. Understood. जी. और दूसरा मेरा क्वेश्चन ये था कि आजकल काफी ज्यादा ग्रोथ देखी जा रही है जब से हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अर्तुगरुल गाजी कॉम को रेफर किया, तो एक पाकिस्तानी अवाम को एक तो प्राइम मिनिस्टर से भी काफी ज्यादा फैसिनेशन, और जब उनकी रिकमेंडेशन है तो शो से भी काफी ज्यादा फैसिनेशन है. तो अक्सर ये कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह के शोज नहीं बन रहे हैं और ये मसले हैं या बन नहीं सकते, अक्सर एक्टर्स डायरेक्टर्स वगैरह भी कहते हैं. तो मतलब सबसे मेन चीज जो मुझे शो देखने के बाद पता चली कि यार प्रोडक्शन के अंदर काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट की गई है, उनकी टर्किश गवर्नमेंट की तरफ से उनको सपोर्ट किया गया. तो इतने ह्यूज स्केल के ऊपर प्रोजेक्ट बनाना, वो भी इतने लंबी ड्यूरेशन के लिए, एक तो क्या उनमें पाकिस्तान की इस कम्युनिटी के अंदर क्या इंडस्ट्री के अंदर बनाने चाहिए आपके ख्याल में, और दूसरा क्या वो सरवाइव कर पाएंगे, और तीसरा ये कि क्या इस तरह गवर्नमेंट हमारी सपोर्ट भी करना चाहती है गवर्नमेंट जैसे प्रोजेक्ट्स को? तो ये लेवल का प्रोजेक्ट बनी नहीं सकता ना. अब वो कह देना तो बहुत आसान है कि हमारी कॉम को ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाने चाहिए. पहला सवाल ये है क्या हम लोग केपेबल हैं इस तरह से और ये ऐसे भी बेहतर प्रोजेक्ट्स बनाने के? तो बिल्कुल हमारी इंडस्ट्री केपेबल है ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाने के. क्या हमारी इंडस्ट्री के पास इस किस्म के बजट्स हैं? नहीं, हमारी इंडस्ट्री के पास इस किस्म के बजट्स नहीं कि हम इस स्केल के ऊपर इस लेवल के ऊपर हम सीरीज बना सकें. क्या हमारे एडवर्टाइजिंग रेवेन्यूज का लेवल वो है कि वो इस किस्म के प्रोजेक्ट के पे जो बजट्स अगर किसी के लगेंगे तो वो उसके पैसे डूबेंगे नहीं? तो अगेन यू नो यू मेक अ थिंग फॉर अ मार्केट. यू एनीथिंग दैट डज नॉट सेल is a useless thing no matter how good it is, you know. When you are working in a business dynamic, you know, aap lumps mein agar main us tarah se agar aap business dynamics ke taur pe cheez ko dekhoge to wo it has to make sense for someone who's putting in that money, you know. Lekin agar aapne image ke liye is tarah ke is level ke ki cheeze banani hai to the government has to help, uske bagair ban hi nahi sakte. Because ये budgets ही नहीं है हमारी productions के. On that note, we're going to segue into something more fun and light. Is that okay? Yeah, do you have another question to ask? No, चलें आप चलें करें इसको fun को भी करें. नहीं इतना ज़्यादा ये वैसे fun नहीं है, ये भी थोड़ा informative ही है हमारे लिए. तो ये पहला question ये है, ये थोड़ा सा segment है would you rather वाला. आपने एक चीज़ जो मतलब choose करनी है, दो options होंगे आपके पास उसमें से. तो पहला ये है कि आपके लिए अगर आपको मौका दिया जाए, आप सारी जिंदगी के लिए क्या पढ़ें, नॉलेज गेन करें, किसी चीज को अंडरस्टैंड करें, डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स को एक्सप्लोर करें, क्या आपके लिए ये बेहतर है कि आप ये सारी जिंदगी करें? या फिर सेकेंडली अगर आपके पास सिर्फ चॉइस हो कि आप सिर्फ चीज को कन्वे कर सकती हैं, प्रोजेक्ट कर सकती हैं, डिस्प्ले कर सकती हैं, कुछ स्टोरी टेलिंग कर सकती हैं, तो आपके लिए इसमें थोड़ा बायस भी हो सकता है, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहूंगा कि आपके लिए कौन सी चॉइस ज्यादा पसंदीदा है.
मैं स्टोरी टेलिंग को लूंगी इसलिए कि सारी जिंदगी मैं पढ़ती रहूं और वो मेरी पढ़ाई सिर्फ मेरे तक रह जाए, तो उससे बेहतर है कि जो कुछ आता है वो आगे को दे दिया जाए। बिल्कुल। तो उसके अलावा ये कि ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा ये सेट प्रोडक्शन के बारे में भी है और थोड़ा टाइम मैनेजमेंट के बारे में भी है कि अगर आपके पास चॉइस हो कि आप सेट के ऊपर 10 मिनट लेट जाएं या फिर 20 मिनट पहले जाएं, इसके ऊपर भी थोड़ा सा बता दें और ये भी बता दें कि सेट के ऊपर पंक्चुअलिटी और टाइम मैनेजमेंट कितनी ज्यादा जरूरी है। अगर मैं होंगी तो मैं सेट के ऊपर 20 मिनट पहले जाऊंगी, और सेट के ऊपर पंक्चुअलिटी बहुत ज़रूरी है। जब आप पंक्चुअल नहीं होते तो उन सारे लोगों का आप टाइम ज़ाया करते हैं जो पंक्चुअल होके आके सेट के ऊपर बैठे हैं। सो यू आर नॉट जस्ट हर्टिंग योर सेल्फ, यू आर हर्टिंग योर कम्युनिटी ऑल्सो। बिल्कुल। तो जो हमारा तीसरा क्वेश्चन है वो ये है कि अगर आपको 10 मिनट का मौका मिले कि आप अपने फ्यूचर में जाके अपने फ्यूचर को देख सकें, तो आप अपने फ्यूचर के अंदर जाना चाहेंगी या कोई स्पेसिफिक पर्सन है उसके फ्यूचर को जाके देखना चाहेंगी या कि उसकी जिंदगी में क्या होगा, मैं तो अपने वो कोई बच्चों के रिलेटिव भी हो फ्यूचर सकता को है, कोई देखना फ्रेंड चाहूंगी भी। ताकि कुछ मसला होने वाला है पहले से ही उनको जो है ना सही कर दूं। टिपिकल मदरली इंस्टिंक्ट टिपिकल इसको कह मदर सकते हैं इंस्टिंक्ट ऑफ कोर्स। शायद। बिल्कुल। तो अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि अगर जितना आपने एक्सपीरियंस लिया, जितनी आपने लर्निंग हासिल की, क्या जो आपके पास स्किल सेट अब मौजूद है, क्या इसी स्किल सेट के साथ जहाँ पे आपने स्टार्ट किया और उस जर्नी को फिर से रीलिव करना चाहती हैं कि फॉर एग्जांपल आपके पास सारा एक्सपीरियंस हो और आप उस जर्नी को रीलिव करें, शुरू से शुरू करें जानते हुए सारा कुछ के सारा कुछ कैसे काम करता है, या आप अभी सेटिस्फाइड हैं और अभी जो आपने सारा कुछ सीखा है इससे ही आगे प्रोग्रेस करना चाहते हैं? नहीं, जर्नी को मैं दोबारा से रीलिव नहीं करना चाहूंगी। जो जर्नी में जो गलतियां की हैं, जो धक्के भी खाए हैं, जो सीखा है, जो स्ट्रेंथ्स हैं, उन सबको अब यूज करके आगे जाने की बात है। क्योंकि एक सर्टेन एज आती है ना, एक सर्टेन एज तक आप, अभी मैं कुछ दिनों पहले किसी को कह रही थी, एक सर्टेन एज तक इम्पोर्टेंट होता है कि मैंने बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट कर लिया, ये अवार्ड मिल गया, ये चीज हो गई। एक सर्टेन टाइम आता है कि यू नो यू जस्ट यू बीन देयर डन देयर एंड ये चीज नीड नहीं रहती। फिर होता है कि नाउ यू वांट टू एम्पावर अदर पीपल, यू वांट देम टू टेक द लीड, यू वांट टू कम इन अ सुपरवाइजरी पोजिशन, यू नो वेयर यू कैन गाइड देम बट दे शुड टेक द लीड नाउ। ऐसे ही चलना है ना आगे, हमने अपने तक तो नहीं रख कर चलाना सब कुछ। तो एक और जो क्वेश्चन है कि अगर आपको मौका मिले तो आप क्या एक्सट्रीमली हॉट कंडीशन के डेजर्ट टाइप एरिया वहां पे शूट करना चाहेंगी या फिर एक एक्सट्रीमली कोल्ड एरिया या नॉर्दर्न एरिया टाइप जगह वहां पे आप शूट करना चाहेंगी, कोल्ड इसी कोई बिकॉज स्पेसिफिक कोल्ड का रीजन? तो इलाज है ना, लेकिन फिर गर्मी का तो कोई इलाज नहीं है। कोल्ड में तो आप कपड़े बिल्कुल। पहन लेंगे या खुद को लेयर कर लेंगे, यू विल डू समथिंग विद इट। व्हाट विल यू डू विद द डेजर्ट हीट? जी, तो एक जो थोड़ा सा अजीब सा मुझे तो लगा क्वेश्चन, लेकिन मैं फिर भी आपसे पूछ लेते हैं, वो ये कि अगर आपको वो ये कि अक्सर ये होता है ना कि हम जब थोड़ा सा आपने लिखा जनरेशन नहीं के लिखा हमारे मेरे पेरेंट्स क्वेश्चन? भी, नहीं, आपने खुद सॉरी नहीं लिखा क्वेश्चंस? आपने नहीं, क्वेश्चंस ये खुद अभी अभी नहीं दिमाग में आ रहे हैं, लिखे? दिमाग में आ रहे हैं तो मैं पूछ ही जा रहा हूँ। अच्छा, पूछे जाते हैं। तो वो ये है कि फॉर एग्जाम्पल अक्सर देखा जाता है, जैसे अब मेरी मदर भी हैं और अक्सर जनरेशन में भी देखा जाता है कि हमारी जो अब ऑनलाइन सेमेस्टर में हमें पता चलता है कि थोड़ा कंप्यूटर वगैरह से इश्यू वगैरह होता है तो टेक्नोलॉजी के साथ अपडेट करने में, आपको तो शायद इतना ज्यादा नहीं होगा क्योंकि आपकी तो फील्ड से भी रेलिवेंट है, लेकिन अगर आपके पास ऑप्शन हो कि आप एक फास्ट टाइपर बन जाए या फिर आप टेक्नोलॉजी को काफी अच्छा ऑपरेट कर सकें, ये आपके लिए बेहतर है या फिर आप रिडिकुलसली फास्ट रीड कर सकें, आप मतलब बुक को पढ़ें और बस फौरन सारा नॉलेज आपके दिमाग में आ जाए? मैं तो बड़ी ओल्ड स्कूल हूँ इस मामले में। मुझे तो अभी भी पेन से लिखना पसंद है, अब रजिस्टर मेंटेन करना पसंद है, कहानी हाथ से लिखनी पसंद है। तो इस मामले में मुझे आई फील टेक्नोलॉजी आहिस्ता आहिस्ता हमें डीह्यूमनाइज कर रही है, तो थोड़ा थोड़ी थोड़ी कम होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हो गई है फॉर माई टेस्ट। अच्छा ठीक, मैं ख्याल आपके बच्चे से डिसएग्री करेंगे शायद, लेकिन
ऑफकोर्स बिकॉज आप लोग तो रहते ही इस दुनिया में ना, हमने दोनों देखी है, हमने वो भी देखी है और हमने ये भी देखी है. आप लोग जो है तो जब होश संभाला है तो आप इसी में है, तो क्योंकि हमने दोनों देखी है तो हम दोनों का को लिव किया है हमने, तो वो थोड़ा है. इसके फायदे भी बहुत ज्यादा है, फायदे भी बहुत. The real question to this is के would you choose this digital world or ye register wala or diary wala? I would take it, Salsa. I would take somewhere in the middle, you know. Somewhere in the middle. I like the personal touch, the digital to some extent only. Not mm-hmm. at the cost of human interaction. ये नहीं है बेकी कमरे में बच्चे बैठे हैं बात कर रहे हैं एक दूसरे को मैसेज करके. Yeah, that's fair. बिल्कुल. Okay, so this brings us last question है कि अगर आपने चूज करना हो सोशल मीडिया यूज करने के, वैसे हमने देखा आप ज्यादा एक्टिव नहीं है, मतलब 3 पोस्ट नहीं आपके इंस्टाग्राम के ऊपर, लेकिन हम फिर भी ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि अगर आपने सोशल मीडिया के दरमियान चूज करना हो या सर्च इंजन मतलब गूगल ब्राउजर वगैरह के दरमियान, तो आप किस चीज को चूज करेंगे और दोनों की सिग्निफिकेंस क्या है आपके लिहाज से? देखो सोशल मीडिया जो है ना उस वो अब स्पेसिफिकली व्हेन यू आर इन आवर इंडस्ट्री उसको बड़ा लोग गलत भी यूज कर रहे हैं, यू नो, और वो बड़ा दर्द है. आप कोई चीज डालो फिर आप देखो अच्छा आप इसको कितने लोगों ने देख लिया, रीच क्या हुई, मतलब इट्स अ कॉन्स्टेंट मसला. तो I like the Google search engine because you know it's you go on it when you really need to see something. It's right. Not like it's sometimes, you know, sometimes you don't want to interact with the entire world, right? So the social media is kind of making you interact with the entire world all the time. No one has their own space anymore. तो मैम अक्सर एक देखा भी जा रहा है कि टिकटॉक की काफी ज्यादा ग्रोथ हुई थी और अभी रीसेंट बैन भी हुआ था, लेकिन अक्सर जो टिकटॉक सेलिब्रिटीज हैं स्टार्स हैं वो भी सामने आ रहे हैं, तो एज अ प्रोडक्शन हाउस एज अ डायरेक्टर, और तो आप इसको मतलब किस तरह देखते हैं कि क्या टिकटॉक रियल टैलेंट जनरेट कर भी रहा है जो सिनेमा या फिर जो टेलीविजन के लिए चाहिए उनको? क्योंकि जाहिर है जो बच्चे शौकीन है वही टिकटॉक्स भी बना रहे हैं ज्यादा, तो उसमें उसमें ये है कि हमारी अपनी हमारी टीम होती है पूरी जो सबको देख रही होती है, सोशल मीडिया को भी देख रही होती है, टिकटॉक्स को भी देख रही होती है, जो अपकमिंग फेसेस हैं उनको भी देख रही होती है, उनमें से ऑडिशंस भी करती है, जो फर्स्ट ऑडिशन होता है ना, एंड देन उसके बाद फिर हम जब सीरियस ऑडिशनिंग करते हैं तो देन वी बिकम अ पार्ट ऑफ इट. लेकिन तो यस इट्स ये टूल तो बहुत बड़ा है ना, टूल बहुत बड़ा है एक्चुअली. इसमें सेफ्टी सिक्योरिटी भी बहुत है क्योंकि जिस जब आप जो ऑडिशंस में वो जो सारी पुरानी बातें थी, ऑडिशन बच्चियां हैं वो अपने घर से बैठ के ऑडिशन दे सकती हैं, यू नो, अकेले ट्रैवल करना मुश्किल, वो चीजें हैं, तो आसानी भी बहुत हो गई है, आपने अपना खुद ही ऑडिशन किया भेज दिया. Can I ask? हाँ, अच्छा, अभी recently आसिम अजहर sort of collaborated with a TikTok star. So I was just wondering ke our production house is also looking to get people from TikTok to their serial. Our production house will get good people from everywhere. It could be TikTok, it could be anything, you know. Yeah. It could be sports, it could be any particular thing as long as the whoever they're picking is talented. Yeah. You know? तो मैम अक्सर ये भी देखा जाता है कि काफी लोग कंप्लेन करते हैं, ज्यादातर तो थिएटर आर्टिस्ट कंप्लेन कर रहे होते हैं कि इस तरह की जो ऑडिशंस वगैरह उन तक पहुंच नहीं पाते या उनको अपॉर्चुनिटीज के बारे में पता नहीं चल पाता, तो ये ज्यादा क्या कराची के अंदर सारा सिस्टम होता है प्रोडक्शंस वगैरह का ड्रामा? और मतलब में तो ऑडिशंस बहुत ज्यादा होते हैं हमारे पास, तो वॉक इन पे भी हमने कितनी दफा ऑडिशन किए, लेकिन और नो जो थिएटर आर्टिस्ट हैं हमारे अपने या सिर्फ फ्रॉम थिएटर, अ लॉट ऑफ पीपल थिएटर से भी हम लेते हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है. मुझे लगता है कि ज्यादा प्रॉब्लम उनको होता है जो कि थोड़ा मीडियम होते हैं, जो बहुत अच्छे होते हैं ना वो तो फॉरन नजर आ जाते हैं, जिनके ऊपर थोड़ा बहुत काम करना होता है उनमें से सर्टेन पीपल अननोटिस भी चले जाते हैं,
क्योंकि अकोमोडेट सबको तो नहीं किया जा सकता, लेकिन जिनके अंदर बहुत टैलेंट होता है ना वो एक ऑडिशन में दिख जाता है, इफ समबडी प्रॉपर इज टेकिंग दैट ऑडिशन. नेचुरल. मैम लास्ट क्वेश्चन. जी बिल्कुल. तो मतलब आपका ये कहना है कि अगर कोई बंदा अच्छा है अपने जो काम कर रहा है तो जरूर उसके लिए अपॉर्चुनिटीज के दरवाजे खुल जाएंगे किसी ना किसी तरह. और अब तो सोशल मीडिया का भी प्लेटफॉर्म है हमारे पास. हमारे मुल्क में मीडिया में अगर किसी में टैलेंट है तो उसके लिए अपॉर्चुनिटी निकल आती है. ये मेरा बिल्कुल. तो मैम आखिरी बस एक जी एक आखिरी क्लोजिंग क्वेश्चन वो ये कि अब अक्सर हमारे मुल्क में थोड़ा सा ट्रेंड आ रहा है कि लोग अब स्क्रीन राइटिंग या फिर स्क्रिप्ट राइटिंग की तरफ भी थोड़ा सा रुझान दे रहे हैं, अक्सर ट्रेनिंग वर्कशॉप भी हो रही है, इवन लाहौर में तो हो रही है उनके लिए मैं कह सकता हूँ. तो अब आप लोग एज प्रोडक्शन हाउसेज या फिर मतलब एज डायरेक्टर्स किस तरह के लोगों को इनकरेज करना चाहेंगे, यंग स्क्रीन राइटर्स को किस तरह बताना चाहेंगे कि किस तरह की स्क्रिप्ट्स लिखें, किस तरह की स्टोरीज बताएं, किस तरह वो एक मतलब डाइवर्स और थोड़ा इनोवेटिव चीज लेके आए जिसको उनको पता चले कि यार प्रोडक्शन हाउसेस की तरफ से सपोर्ट भी किया जाएगा. तो ऐसी क्या चीज है जो आप लोगों को चाहिए होगी? देखें, हम स्क्रिप्ट राइटिंग भी जो है ना इट्स अ प्रोसेस. इवन जो हमारे पास जो लोग कितने जो नॉवेल्स लिख चुके होते हैं, जो बहुत राइटिंग कर चुके होते हैं, जिनके ब्लॉकबस्टर नॉवेल्स होते हैं, वो भी जब स्क्रिप्ट राइटिंग के लिए आते हैं तो इट टेक्स देम अ लॉन्ग टाइम टू बी एबल टू राइट अ स्क्रिप्ट. स्क्रिप्ट राइटिंग इज अ कम्प्लीटली डिफरेंट थिंग, यू नो. अभी तक तो यह है कि ऑन द जॉब हो रहा है सब कुछ ज़्यादातर, यू नो. अब है, अब इसी तरह क्लासेस और वो चीज़ें भी हो रही हैं. और मेरे पास तो खैर, यू नो, मैंने तो बहुत सारे नए राइटर्स के साथ काम किया. एक्चुअली हमारे मुल्क के बहुत बड़े बड़े नाम ऐसे हैं जिनका पहला काम सबका मेरे साथ. तो वी आर कॉन्स्टेंटली, अभी भी सबात जो अभी जो न्यू हमारा एयर हुआ है, सबात जो भी ख़त्म हुआ, दैट वॉज लाइक बाई अ न्यू राइटर. हम सफर वॉज बाई फरत इश्तियाक. इट वॉज फरत इश्तियाक फर्स्ट सीरियल, यू नो. वो राइटर तो थी लेकिन स्क्रिप्ट राइटिंग के हवाले से मैं कह रही हूँ. तो हम तो कॉन्स्टेंटली इंट्रोड्यूस नए लोगों को करते जा रहे हैं और करते हैं, लेकिन अगेन विद इज अ कैपेसिटी ना, देर इज अ नंबर ऑफ certain number of projects that you can do. And that brings us to the end of our podcast. Thank you so much. This was super fun. Yeah, and thank you. We hope you have a great day.